फ्रेंड लोग, आज हमारे दुकान पे एक टॉपिक है जो बहुत काम का चीज़ है। हॉर्न कैसे रिपेयर होता है, कैसे बनता है। हमारे अनवर भाई हैं, ये साफ आपको सामने में डेमो दिखा रहा है किस तरह खुल करके और एक हॉर्न बनेगा। ये पूरा वीडियो में दिखाया जाएगा। सर पेचकस ले लेते हैं, हम ला के दे रहे हैं अनवर भाई पेचकस आपको। जी जी जी, मिल गया। ये रहा आपका हथियार। ये सामने आपके सामने में लाइव खुल रहा है। ये ऐसा कुछ बात नहीं कि पीठ के पीछे किया जाएगा, सामने फ्रंट खुल रहा है और फ्रंट टू फ्रंट रिपेयर किया जाएगा। ये हमारे मेन उस्ताद है, मेन मैकेनिक है इलेक्ट्रिक लाइन के, हमारे मतलब शॉप के। ये बहुत ही ज़रूरी चीज़ है जो हर गाड़ी में हॉर्न लगता है, वो किस तरह रिपेयर होता है, क्या सामान उसमें ज़रूरत पड़ता है, ये आपको दिखा रहे हैं। जो कोई भी शॉप पे कोई भी यूट्यूबर नहीं बताएगा, जो हम आपको बता रहे हैं। पूरा वीडियो लंबा हो जाएगा, इसमें थोड़ा सब्सक्राइबर लोग थोड़ा बुरा नहीं मानिएगा, मगर देखिएगा किस तरह बताया जाता है। ये इसका मेन स्क्रू है जो खोल के खोला जा रहा है। और इसमें खराब क्या है वो आपको बताया जाएगा। बेटा का अलग से आता है आपके पास है ना, काट लेगा। हाँ तो ये वाली है, इस टाइप का ऐसी है। खुल गया भाई। दे रहे देखिए, एसी कंपनी का है, रूस्ट कंपनी का। ये रहा इसका पॉइंट, यही चीज लगातार लगाया जाता है। मैग्नेट को साफ किया जाएगा। देखिए मैग्नेट को साफ किया जाएगा, कैसे मैग्नेट साफ होता है, कैसे वर्क करता है। देखिए ये जो वायर है इसको साफ करके और तब लगाया जाएगा, सेट किया जाएगा। तो बताओ, देखिए ये हॉर्न पूरा कंप्लीट हो चुका है। इसका जितना भी नट है सबको कस दिया गया। अब हमारे अनवर भाई इसको चेक करेंगे कि आवाज कैसा दे रहा है। बताइए, ये रहा आज का वीडियो समाप्त।